ओके जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जवाद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डिस्ट्रिक्ट वर्ल्ड। डिस्ट्रिक्ट वर्ल्ड की जानब से आपको खुशामदीद। एक अदद और रिसीवर आपके पास लेके आया हूं, जो कि आपको मैं इसकी अनबॉक्सिंग और रिव्यू दिखाऊंगा इसका। तो इसमें अगर देखेंगे हम जो चीज़ें, तो वो आपको रिव्यू करके मैं दिखा देता हूं। ये नहायत ही हिट मॉडल है टाइगर के, जैसे कि दूसरे रिसीवर होते हैं। अभी मैंने कुछ दिन पहले आपको टाइगर T3000 फॉरएवर का भी रिव्यू करके दिया था। यहाँ पे उसका पिन भी आ रहा होगा, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हैं। तो अगर हम देखेंगे तो इसका भी डिज़ाइन बड़ा प्यारा है। वो भी छोटा सा था, लेकिन इसका डिज़ाइन बहुत प्यारा है। ये हिट मॉडल में से है, नहायत ही अच्छा एंड्रॉयड है रिसीवर। 4K सपोर्टेड रिसीवर है। अगर हम इसको देखें तो ये जी इसके ऊपर टाइगर डिजिटल रिसीवर और उसकी साइट का नाम लिखा हुआ है टाइगर T3000 एक्स्ट्रा। टाइगर T3000 एक्स्ट्रा नाम है इसका मॉडल का। इसका भी यही मसला है जैसे उसका था कि यहाँ पे नाम नहीं आता, ओनली चैनल का नंबर आएगा। ये डिज़ाइन होगा उसका। इसके ऊपर आई थिंक मेरे ख्याल बटन वगैरह नहीं है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये जी एंड्रॉयड ऐप को सपोर्ट करता है। आप देख रहे होंगे, आपको नज़र आ रहा होगा। और साथ में जी गेम डाउनलोड कर सकते हैं। एंड्रॉयड 7.19 नोगाट उसको सपोर्ट करता है, 4K सपोर्ट करता है। बाकी कुछ चीज़ें जो लिखी हैं वो हैं जी इसकी मायरा कास्ट है जी, ठीक है जी। PWR है जी, स्काइप जो एंड्रॉयड की हैं ऐप वो सारी सपोर्ट करेगा। यूट्यूब सपोर्ट करेगा। HD आउटपुट है जी, USB है जी, गेम कंट्रोलर, एयर प्ले। ख़ास बात इसमें है कि एयर सिंक्रोनाइज़र यानी कि एयर सिंक ऐप भी सपोर्ट इसमें होती है। आप मोबाइल के ज़रिए आप डिश वगैरह सेट करने या चैनल देखने वो आप कर सकते हैं, ठीक है जी। ये है जी इसका पिक्चर देख रहे थे, DLNA सपोर्टेड है जैसे कि वो मैंने आपको बताया पहले। और इसमें लिखा हुआ जी इस साइड पे कुछ नहीं, सीरियल नंबर है। और यहाँ इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं वो भी हम देख लेते हैं जी। टाइगर मेन फीचर्स हैं जी, ये देखें। ये है जिसके कुछ मेन फीचर, जिसमें 3D ग्राफिक्स है, एडवांस नियोन है जी। एंड्रॉयड वर्जन अब ये 4.04 नहीं है, 7.19 है। सपोर्टेड है जी ऑल टाइप ऑफ SD सपोर्टेड वीडियोस हैं, ठीक है जी। और अगर देखेंगे तो OTT सपोर्टेड है जी, सपोर्टेड JPG है जी, पिक्चर सपोर्टेड है, 3D गेम सपोर्टेड हैं। सॉफ्टवेयर इसकी ऑटो अपडेट नेट के ज़रिए भी और USB के ज़रिए से भी हो जाएगा। उसके अलावा जी MP3 ACC ऑल टाइप ऑफ MP3 ऑडियो सपोर्टेड है जी। मीडिया प्ले कर सकता है, मुख्तलिफ टाइप की जो फॉर्मेट की फिल्म्स होती हैं वो प्ले कर देगा। माउस एंड कीबोर्ड सपोर्ट है। 3G वाईफाई बिल्ट इन है जी। IPTV सपोर्टेड है। फॉरएवर TV है, फॉरएवर सर्वर है इसमें। इसके अलावा जी इस साइड पे वही है और कुछ नहीं है। तो हम देखेंगे जी यहाँ इस साइड पे भी वही चीज़ें जो मैंने अभी आपको बताई हैं। फॉरएवर सर्वर है इसमें जी। और साथ में एंड्रॉयड है जी, एंड्रॉयड की तमाम ऐप्स आप इसके ऊपर चला सकते हैं। आपको अगर ये रिसीवर चाहिए तो रफ़ीक भाई से आप ये रिसीवर ले सकते हैं, जो कि नाम है एतमाद का। नंबर नीचे आ रहा होगा। अनबॉक्सिंग करते हैं। डब्बा ओपन करते ही आपको रिसीवर एक मिलेगा, रखेंगे साइड पे। ये ऊपर से हटा देते हैं, इसकी एसेसरीज देखते हैं जी। सबसे पहले आ जाएगा हमारे पास एक अदद HDMI केबल, अच्छी क्वालिटी की है। उसके अलावा हमारे पास एक 1.5 एम्पेयर का आ जाएगा जी अडाप्टर, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। क्योंकि ज़रा ये महंगे कॉस्टली हैं, इनकी प्राइस आपको नज़र भी आ रही होगी, डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। ये जी इसका मैनुअल है जी, यूज़र मैनुअल इंग्लिश में होगा। आपको इसमें उसके ऑप्शन समझने में मदद मिल जाएगी। एक अदर एज यूजुअल इसका आ जाएगा हमारे पास टाइगर का रिमोट कंट्रोल, जो कि नहायत ही अच्छी क्वालिटी का है, ठीक है जी। ये इसको रखेंगे साइड पे। ये इसका एक वारंटी कार्ड है जी। वारंटी कार्ड यहाँ पे क्लेम नहीं होता। और फिर इसके साथ जो सेल वगैरह आते हैं, जो अमूमन दुकानदार निकाल देते हैं, लेकिन हम नहीं निकालते। हमारे रफ़ीक भाई जो इसकी एसेसरीज आएगी आपको वो प्रोवाइड करेंगे। अच्छा, देखते हैं जी रिसीवर। तो रिसीवर को अगर हम निकालेंगे पैकिंग में से तो कुछ इस तरह नज़र आएगा हमें। फर्स्ट लुक है जी हमारी टाइगर T3000 एक्स्ट्रा की, ठीक है जी। यहाँ पे ये टच सिस्टम, इसके बटन्स हैं, ये ब्लिंक करेंगे, आप इसको टच करके चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आएगी आपका उसका जो चैनल नाम होगा, नंबर होगा, नाम लिखा नहीं आएगा। अभी आपको कुछ इसकी लुक नज़र आ रही होगी, देखें
नाइस शाइनिंग टाइप की लुक है। बड़ा प्यारा मॉडल बनाया हुआ जी, बहुत ही हिट मॉडल है ये टाइगर T3000 एक्स्ट्रा। अच्छा, सामने इसके यहाँ पे वो मैंने आपको बता दिया, साइड पे कुछ नहीं है, वेंटिलेशन दिए हैं ताकि ये अगर गर्म हो तो यहाँ से उसकी हीट निकलती रहे और ये चैनल को फ्रीज ना करे। बैक साइड पे देखेंगे तो टिपिकली इसकी चीज़ें मेड इन चाइना, ये इसका स्टिकर लगा हुआ है वारंटी का। ये हमारा ट्यूनर आ जाएगा जी, यहाँ पे अगर कोएक्सियल केबल, ये है जी ऑडियो वीडियो पुराने टीवीएस के साथ कनेक्ट करने के लिए, और सी स्लॉट आ जाएगी। ये देखें, ये है जी डीवी आउटपुट, HDMI जिसको कहते हैं। और यहाँ पे लगेगा जी हमारा लैन कार्ड इसके ऊपर हमने बंद किया था ताकि इसमें मिट्टी ना जाए। बंदे यूज़ करते हैं ज़्यादातर वाईफाई बिल्ट है ना इसमें, तो वाईफाई कनेक्ट कर लेते हैं। लेकिन मैं सजेस्ट करता हूँ आपने जब भी फॉरएवर सर्वर लगाना है, अगर आपकी स्पीड अच्छी नहीं है तो आप लैन के ज़रिए डायरेक्ट राउटर के साथ कनेक्ट करें, ठीक है। इसमें एक बात है जी ख़ास, माइक्रो SD कार्ड ये भी सपोर्टेड है। ये देखिए छोटा इसमें लगेगा, यहाँ पे USB 2.0 है जी, USB 3.0 जो लेटेस्ट वर्जन आता है वो भी इसमें सपोर्टेड है। साथ में आ जाएगा हमारे पास DC 12 वोल्ट का अडाप्टर कनेक्टर, ठीक होगी। बाकी इसकी बैक साइड भी देखेंगे आपको ग्रीन करके इसका बोर्ड नज़र आ रहा होगा, फुल यहाँ तक बोर्ड है इसका। ये कुछ इसकी सील्स और वारंटी वगैरह लिखी हुई है। तो बाकी आपको देख रहा कलर नज़र आ रहा होगा आपका, ये देखिए ऑरेंज और येलोइश टाइप कलर है, और डिज़ाइन बड़ा खूबसूरत डिज़ाइन है। अभी आपको दिखाते हैं हम इसका सॉफ्टवेयर रिव्यू, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि अगर आपको ये रिसीवर चाहिए तो आप यहाँ पे नंबर आ रहा होगा, आप रफ़ीक भाई और रज़ाक ट्रेडर्स के डायरेक्ट भी मंगवा सकते हैं, मुझे भी मैसेज कर सकते हैं। रेट इसका डिस्क्रिप्शन में आ रहा होगा, हम यहाँ पे लिखते नहीं क्योंकि रेट अप डाउन हो रहे होते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में देख लिए करें, हम अपडेट कर देते हैं। अगर आपको रिसीवर चाहिए आप मैसेज करें, आपको COD भी मिलेगा, आपको कैश ऑन डिलीवरी प्लस आपको ऑनलाइन पेमेंट अगर आप डायरेक्ट भी देंगे तो आपको ये कोरियर कर दिया जाएगा। तो COD और ऑनलाइन डायरेक्ट एडवांस पेमेंट पे आपको ये दे सकते हैं हम। COD के लिए थोड़े से पैसे एक्स्ट्रा होते हैं, वो चार्जेस होते हैं जो हमारे कंपनी वाले ले लेते हैं। तो चलते हैं हम इसके सॉफ्टवेयर रिव्यू की तरफ। थैंक यू। ओके जी, ये थी हमारी अनबॉक्सिंग टाइगर T3000 एक्स्ट्रा की। आपको पसंद है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। खुदा हाफिज़।